हेलो दोस्तों, ये देखिए हमारी बजरी पैरोट की फ़ीमेल। ये बार बार फिंच की कॉलोनी में आ जाती है और अपनी मटकी चूज़ करती है। लेकिन ये अगर इसमें अंडे दे तो अंडा ख़राब हो सकता है, क्योंकि ये बहुत छोटी मटकी है। इसके लिए हमने मटकियाँ लगा रखी हैं। ये देखिए इसकी कितनी साइज़, अच्छी साइज़ की उसके हिसाब से है ये मटकी, इतनी बड़ी। और ये हमारा लंबू अपनी फ़ीमेल को फीडिंग करा रहा है। उसकी फ़ीमेल ने 4 अंडे दिए थे, जिसमें से एक अंडे का ऊपर वाला सेल ही नहीं था, जिसकी वजह से वो अंडा ख़राब हो गया। अब 3 अंडे हैं, देखते हैं बच्चे निकलते हैं या अनफर्टाइल अंडे रहते हैं। जब और इसे देखो बार बार इस फिंच की कॉलोनी में आ जाती है। अब इसे वापस उसकी खुद की कॉलोनी में रखना पड़ेगा।